This is Go MMT Radio. Go MMT Radio. Let's go. Powered by Make My Trip, Go IBIBO and Redbus. नमस्कार भाइयों और बहनों, मैं आपका दोस्त अमीन सयानी बोल रहा हूँ. Now, these were the words we heard growing up. मुझे याद है कि रेडियो was such an integral part of our lives. घर पे रेडियो चलता था, मम्मी अपना काम करती थी, मोहल्ले में भी लाइक यू नो जब लोग बैठे हैं तो रेडियो हमेशा चलता था. और बिना का गीत माला was one such program that everyone loved and were looking forward to it. Like you know they would discuss के आज अमीन सयानी जी ने ये बोला, ये हुआ, ये गाना बजा वगैरह वगैरह. So we recently lost him and aaj I wanted to start the show by paying tribute to the man for whom every listener mattered. And I'll tell you, I had a chance to meet him. So I think 10 saal pehle, it's been a decade, jab meri mulaqat hui Amin Sayani ji se, and he was in his 80s. Us waqt bhi, he was so passionate about the work, about the medium. वो इतने interested थे ये जानने के लिए कि how are we working towards this, हम क्या कर रहे हैं. And when I looked at him and the kind of passion he showed, ना that is something जो बहुत inspiring रहा है मेरे लिए. And I will always remember him for that. तो he's definitely one person who taught us, especially as radio presenters, के बस आवाज से रिश्ते कैसे बनाए जा सकते हैं, बस आवाज से दिल का कनेक्शन कैसे हो सकता है. So let's start the show by paying tribute to Amin Sayani ji. बस इतना कह सकते हैं कि may his soul rest in peace. It's a Friday, और यार Fridays की बात ही कुछ और होती है, right? It's a different vibe. ऐसा लगता है जैसे we've been waiting for a Friday. चलिए आज फिल्मी बातें हम कर रहे हैं, और now let's talk about Anushka and Virat Sharma's baby. While everyone's happy about the child, I'm also thinking कि why such a big secret? शादी हुई तो धमाका, baby हुआ तो like another news. Why? How? What? Even they went to the extent के they made AB de Villiers say के it was a false information. क्यों? Like what? What's running on their mind? लेकिन सबसे ज़्यादा बड़ी बात मेरे दिमाग में क्या चल रहा है पता है? कि just imagine, ऐसा जब कुछ हमारे घरों में होता है तो चाचा चाची बुआ मासी बवाल मचा देते हैं यार. इन लोगों के घर पे ये सब नहीं होता है क्या? एंड एक और समस्या है, दैट्स बीन बॉदरिंग मी, यू नो, कि हम लोग जब थोड़ा खा लेते हैं तो मोटे हो जाते हैं एंड पूरी दुनिया बात करने लगती है, अरे यू बिकम सो फैट, कैसे, व्हाट, वेयर, हाउ, हाउ, हाउ डिड अनुष्का शर्मा हाइड हर बेबी बम्प लाइक फॉर सच अ लॉन्ग टाइम? हाउ, हाउ इज दैट इवन पॉसिबल? उफ, this is a trick I want to know. Like this is something jo main janna chahti hu. But anyway, wishing Anushka Sharma and Virat Kohli congratulations and great parenthood. Aur chaliye ab baat karte hain about Arjun Kapoor. To Arjun Kapoor joined hands with Rohit Shetty in the Singham series. To Arjun Kapoor is going to be playing the role of a villain. Ab you know रोहित शेट्टी की फिल्में जो है सिंघम इज़ डेफिनेटली अ वेरी वेरी सक्सेसफुल वन, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है. ही कम्स अप विद वेरी इंटरेस्टिंग कैरेक्टर्स एंड इट विल बी इंटरेस्टिंग टू सी कि कैसे अर्जुन कपूर इज़ गोइंग टू प्ले द रोल ऑफ अ विलन. लेकिन चाहे जो भी हो, मुझे लगता है कि अर्जुन कपूर के लिए ये बहुत बड़ी बात है. दिस इज बिन, दिस विल डेफिनेटली बी अ बिग बिग ब्रेक फॉर हिम, क्योंकि अर्जुन कपूर फॉर अ वाइल हैज़ बिन इन द इंडस्ट्री, हैज़ बिन ट्राइंग टू डू सम बिग रोल्स, हैज़ बिन ट्राइंग टू डू इट, और वो अलग अलग रोल्स भी कर रहे हैं, लेकिन शायद उनके लिए अभी तक वो यू नो ही इज़ नॉट मेड इट येट, दो ही इज़ बिन वर्किंग फॉर अ लॉन्ग टाइम. तो मुझे लगता है कि शायद दिस कुड बी अ कम्प्लीटली डिफरेंट नीच फॉर हिम एंड ही माइट, दिस माइट जस्ट बी द बिग थिंग फॉर हिम. और लेट्स होप एंड विश द बेस्ट फॉर हिम, क्योंकि मुझे लगता है कि रोहित शेट्टी के लिए हो ना हो, बट अर्जुन कपूर के लिए ये बहुत बड़ी बात है. Now talking about associations, let's also talk about Kapil Sharma or Sunil Grover. Ab Sunil Grover aur Kapil Sharma dono saath mein, they did a very popular series aur logon ko bahut zyada pasand tha, aur you know especially Sunil Grover's characters did very very well, aur mujhe lagta hai ki personally bhi aur professionally bhi that phase was the best phase for Sunil Grover, kyunki chahe wo doctor ho ya phir jo bhi ho, it was you know Gutti and all these characters is what made Sunil Grover हाउसहोल्ड नेम. और उसके बाद उन दोनों के बीच में लड़ाई हो गई और 6 साल बाद दे फाइनली हैव डिसाइडेड टू कम टुगेदर, वर्क टुगेदर फॉर अ वेब सीरीज, फॉर अ शो, ऑब्वियसली अराउंड कॉमेडी इटसेल्फ फॉर नेटफ्लिक्स. तो अब होपफुली कि थिंग्स आर गोइंग टू बी गेट बेटर, बट अभी भी इस यू नो विद दिस एसोसिएशन ऑल्सो आई फील के सुनील ग्रोवर के लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि कपिल शर्मा कंटिन्यूड टू डू व्हाट ही वाज डूइंग, बट कहीं ना कहीं मुझे लगा कि दिस फाइट कॉस्टेड सुनील ग्रोवर द मोस्ट. सो
आई होप के थिंग्स गेट बैक ऑन ट्रैक एंड आई होप के ये एसोसिएशन अगेन गेट्स अस टू सी सम इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशंस एंड सम मोर न्यू कैरेक्टर्स. टुडे वो सूरज बरजातिया जी इज बर्थडे, विशिंग हिम अ वेरी हैप्पी बिलेटेड बर्थडे. मैंने सोचा यार जब उनके बारे में बात करनी है तो उस फिल्म के बारे में बात करते हैं जहाँ पे दी ओनली फिल्म जहाँ पे ही हैड अ विलन एंड जहाँ पे लड़ाई झगड़ा सब हुआ था. ऑब्वियसली आई एम टॉकिंग अबाउट मैंने प्यार किया. एंड एक इंटरव्यू देख रही थी मैं बट सूरज बरजातिया एंड सलमान खान और you know how Salman Khan got the role of Prem. तो सूरज जी कहते हैं कि मनीष भेल ने उन्हें सलमान खान के बारे में बताया था एंड ही हैड शोड सम पिक्चर्स. तो जब पिक्चर्स सूरज जी ने देखा तो ही वॉज वेरी इंप्रेस्ड. ही सेड हाँ ठीक है चलो मिल लेते हैं. जब वो सलमान खान से मिले ही वॉज वेरी डिसअपॉइंटेड बिकॉज ही वॉज नो वे क्लोज टू वॉट द पिक्चर्स सेड. तो फिर सूरज जी थोड़े डिसअपॉइंटेड हो गए थे और उसके बाद दे डिड द ऑडिशन एंड ही वॉज वेरी डिसअपॉइंटेड विद द ऑडिशन एज वेल. उन्हें लगा कि यार ये प्रेम का रोल कभी प्ले कर ही नहीं सकता. एंड अनदर रीजन जिसकी वजह से ही वॉज नॉट हैप्पी इज वो चाहते थे कि एक नया फेस हो, नया लाइक पीपल शुड सी हिम फॉर द फर्स्ट टाइम. और उसी वक्त सलमान खान वॉज वर्किंग विद बीवी हो तो ऐसी और वहाँ पे कुछ सपोर्टिंग एक्टर का रोल प्ले कर रहे थे. तो सूरज जी वॉज वेरी श्योर कि ये प्रेम का रोल कभी प्ले कर ही नहीं सकता. सो इट्स नॉट गुड वर्क आउट. तो वैसे ही गेव अ ब्रेक और वो अपने स्क्रिप्ट पर काम कर रहे थे और 4-5 महीनों तक वो चुप बैठे. और इस दौरान सलमान खान kept sharing pictures के सूरज इसको देख लो, उनसे मिल लो, दिस माइट बी अ गुड फिट. तो सूरज जी हमेशा सोचते थे यार कि ये अपने पैरों पे कुल्हाड़ी क्यों मार रहा है, ये दूसरों के फोटोज और ये क्यों दिखा रहा है. तो एक दिन उन्होंने डिसाइड किया कि यार एक बार जाके इसे मिल लेते हैं. सो ही वेंट ऑन द सेट्स ऑफ बीवी हो तो ऐसी और वहाँ पे भी सलमान खान केम एंड सेड अरे नो प्रॉब्लम सूरज, मेरे साथ हो या ना हो बट वाई डोंट यू कंसिडर दिस गाय. और उस वक्त सूरज ने डिसाइड कर लिया कि यार ये बंदा बड़ा सही है, इसी के साथ काम करेंगे. सो ही सेज के मैंने प्यार किया वॉज गिवन टू सलमान खान नॉट द एक्टर बट सलमान खान द ह्यूमन बींग. और उसके बाद सूरज घर बढ़ जाते हैं और सलमान खान एसोसिएशन इज हिस्ट्री. वी डेफिनेटली नो हाउ इट वॉज एंड द काइंड ऑफ मैजिक दैट दे क्रिएटेड टुगेदर. अच्छा हम फिल्मी बातें कर रहे हैं तो मैंने सोचा यार बिफोर आई एंड द शो वाई नॉट डू अ फिल्मी क्विज, अ बॉलीवुड क्विज. देखते हैं कि आपके रगों में, आपके खून में कितना बॉलीवुड है. सो आई एम गोना आस्क यू अ फ्यू बॉलीवुड क्वेश्चंस एंड लेट मी सी इफ यू कैन गेट द आंसर्स राइट. एंड यस यू कैन गिव योर सेल्फ पॉइंट्स डिपेंडिंग ऑन द आंसर्स. ओके सो पहला क्वेश्चन ये है कि वट इज ऋतिक रोशन्स एक्चुअल सरनेम, सिंह भाटिया नागराथ या बाजवा. सिंह भाटिया नागराथ बाजवा ऋतिक रोशन एक्चुअल सरनेम. वेल द आंसर इज नागराथ. सो इफ यू हैव गॉट दैट राइट वेल डन, 1.2 फॉर यू. अच्छा द नेक्स्ट क्वेश्चन इज ये बताइए कि ऐसी कौन सी फिल्म थी दैट हैज टू इंटरवल्स, मेरा नाम जोकर, जोधा अकबर, LOC कारगिल या संघम. अगर आप सोच रहे हो कि इट इज़ मेरा नाम जोकर देन यू आर नॉट रॉन्ग. लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं कि मेरा नाम जोकर इज द सेकेंड एंड टू डेट लास्ट इंडियन फिल्म टू हैव टू इंटरवल्स. द फर्स्ट वन वॉज संगम, बोथ ऑब्वियसली मेड बाय राज कपूर. मैं सोच रही हूँ यार कि कैन यू इमेजिन दीज फिल्म्स हैड टू इंटरवल्स. संगम वो सुपर डुपर हिट, ये फिल्म रिलीज हुई थी 1964 में. राज कपूर जी और वैजयंतीमाला राजेंद्र कुमार थे इस फिल्म में. और इस फिल्म में दो इंटरवल्स इसलिए थे क्योंकि दिस फिल्म वॉज लाइक 3 hours 58 minutes लॉन्ग. आजकल हम एक घंटा, डेढ़ घंटा या दो घंटे से ज़्यादा नहीं बैठ पाते यार. इमेजिन 4 hours की थी ये फिल्म एंड और आफ्टर दैट वॉज मेरा नाम जोकर. एंड आई थिंक आज के ज़माने में nobody can ever imagine or think of making such a long film that too with two intervals. अगर दो intervals हो जाएंगे तो popcorn वाले खुश हो जाएंगे यार, उनका धंधा बन जाएगा. लेकिन I doubt if you and I will ever be able to sit through it. अच्छा चलिए one more question. Which movie has the maximum number of British actors in it? नमस्ते लंदन, लगान, सरदार उधम या मंगल पांडे द राइजिंग. I think the answer is quite easy and quite obvious, right? Obviously, it was Lagan, because it was one of the films which had the most British actors. Thay. So, if you've got all these answers right, well done. I can say that you are the same film as I am. So, well done. Clap, clap, clap. Isi ke saath, we've come to the end of the show. In case you want to write to me, you want to connect with me, then headsetgo@go-mmt.com. That's the email address. Apna khayal rakho. Have a fantastic Friday and a great weekend ahead. I'll see you on Monday. Right now, it's time for Vaibhav Sharma. Vaibhav gaana gaane wale hain. So, over to him.
से मिलकर क्यों आजकल बदले बदले हैं मेरे तेवर क्यों आजकल आंखें मेरी हर जगह ढूंढे तुझे बेवजह ये मैं हूँ या कोई और है मेरी समझता नहीं था हवाओं से यूं मैं उलझता नहीं था हसीने में दिल थी कहाँ थी मुझे ये खबर कहीं पे हो राते कहीं पे सवेरे आवारगी ही रही साथ मेरे कहती है तेरी नजर क्या हाल हो गया है ये मेरा आंखें मेरी हर जगह ढूंढे तुझे बेवजह ये मैं हूँ या कोई और है मेरी Hi everyone, this is Ankit Khanna and you're listening to Go MT Radio. Headset go. To listen to your favorite Go MMT Radio from anywhere, follow us on YouTube, LinkedIn and Instagram. Visit the Go MMT Radio page for daily updates and enjoy listening to your favorite radio channel.